तो गाइस आप देख रहे हैं ये इस बाइक के रॉकर है। और अगर आपकी बाइक में ऑयल की सप्लाई ऐसी है, क्योंकि ये आइडल पे है गाड़ी अभी, और अगर आपकी बाइक में ऑयल की सप्लाई ऐसी आ रही है जैसी आप देख रहे हैं, ये देखिए कितना प्रॉपर वे में ऑयल आ रहा है, तो कभी हाइड्रोलिक की प्रॉब्लम नहीं आ सकती। क्योंकि हाइड्रोलिक की प्रॉब्लम तभी आती है जब बाइक में ऑयल का जो सर्कुलेशन है वो अच्छे से नहीं होता है। तो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल रॉकर आपके ऑयल किस तरीके से फेंक रहे हैं। तो ऐसे ऑयल फेंकना चाहिए जो हमारी UC 350 बुलेट आती है। अगर ऐसे ऑयल आपकी बाइक भी फेंक रही है तो बहुत अच्छी है, क्योंकि ये BS4 बाइक है स्टैंडर्ड, और BS4 का जो फ्लो होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, ताकि ऑयल का सर्कुलेशन अच्छे से हो जाए बाइक में और प्रॉब्लम ना आए। तो थोड़ा ध्यान रखिए।